चक्रवाती तूफान वायु का असर है कि गोवा में जोरदार बारिश शुरू हुआ है। मैं फिलहाल गोवा के एक समुद्री तट पर हूँ, इस बीच में हूँ जहां पर आप देख सकते हैं जोरदार 35 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की हवाओं के साथ यहां पर जोरदार बारिश हो रही है। और लगातार हम यहां देख रहे हैं कि जोरदार बारिश यहाँ हुई है। जो पर्यटक यहाँ थे उन सबको अब पीछे किया गया है लाइफ गार्ड्स की तरफ से, और सारे पर्यटक जो हैं जो यहाँ पर इस खुशनुमा माहौल मौसम का आनंद लेने पहुंचे थे, गर्मी से राहत उन्हें मिली थी, उन सबको अब बीच से बाहर किया गया है। और ये बता दें कि मेट डिपार्टमेंट का अनुमान है कि कल मंगलवार शाम 7 बजे वायु तूफान यहाँ से 250 किलोमीटर समांतर दिशा में पैरेलली गोवा से गुजरा है, आगे की तरफ बढ़ा है महाराष्ट्र की तरफ, महाराष्ट्र से आगे गुजरात की तरफ जा रहा है। लेकिन उसका ये आफ्टर इफेक्ट या असर है कि यहाँ दोबारा से जोरदार बारिश शुरू हुई है। फिलहाल हाई टाइड नहीं है, लो टाइड है, इसकी वजह से समंदर का पानी अंदर की तरफ दिख रहा है। लेकिन जब हाई टाइड होगी, इसी तरह बारिश हुई तो ये पानी जो है वो बाहर की तरफ जाएगा। और कल देर रात जब जोरदार बारिश हुई तो ये सारे पेड़ जो यहाँ गिरे हुए दिख रहे हैं। इसी तरह गोवा के समुद्री तटों पर कई जगहों पर पेड़ों को नुकसान हुआ, कई घरों में पानी गया और निचले इलाकों में जल जमाव की स्थिति निर्माण हुई। सुबह बारिश रुक गई थी लेकिन अब दोबारा से बारिश शुरू हो चुकी है। खतरा टला हो लेकिन ऑरेंज अलर्ट दिया गया है। ऑरेंज अलर्ट मतलब जोरदार बारिश कई इलाकों में होगी और वही अब गोवा में देखने मिल रहा है। कैमरामैन योगेंद्र गुप्ता के साथ गणेश ठाकुर, एबीपी न्यूज, गोवा।